Hello students, good morning. How are you? All is good. So students, let us start our class. Take out your English book. So students, have you remember where we were? Please open your book. We are in chapter 4. So what we did in our last class? We completed drill work. In last classes, we completed drill work and all new words and some exercise like word building idioms and also question answer we completed. And I gave you in our last class this one as your homework. कुछ students ने किया था और कुछ ने कुछ students ने करके भेजा पर सब ने नहीं भेजा. So I'm going to repeat it. Okay, मैं इसको एक बार repeat कर देती हूँ आपको. Because अगर किसी को कोई confusion हुआ और जिसने check नहीं करवाया है तो वो अपना correction कर लेगा. ठीक है. So students, write true and false for each set statement. Statements दिए हुए हैं उसमें क्या सही सही है. जो true है उसके लिए T and जो false है उसके लिए F लिखना है. So first is the poet felt like a king. तो क्या poet अपने एक राजे की तरह महसूस करता है. तो this will be true. So here I will write T. Okay. Then B, the poet was lying on the grass. Sorry, it's not poet. Okay, it will be poet. It is only a typing mistake. Okay, here is not adjusted poet. It will be poet. The poet was lying on the grass and eating mangoes. Poet grass pe letkar mango khata hai. No, it's he is eating और ही और सी इज इटिंग आइसक्रीम. है ना, जो हमारा फर्स्ट स्टैंजा के फर्स्ट लाइन में बताया ना, फर्स्ट लाइन में विद अ चेरी ऑन माय आइसक्रीम लेजिंग ऑन दी ग्रास सो ग्रीन. तो क्या खाता है, आइसक्रीम खाता. तो दिस विल बी फॉल्स. सो हियर विल बी, हियर वी हैव टू राइट, विल राइट हियर एफ. ओके. नंबर सी, द पोएट स्केयर्ड अदर्स विद टैडपोल्स. यस, पोएट डराने के चाहता है ना. सो दिस विल बी true. So we'll write here T. Okay. Next D, the poet did not like to ask for pardon. Poet ko maafi mangna pasand nahi hai. So according to the poem, he likes to asking for pardon. Na, dekhiye, picking mangoes from others garden, holding the ears and asking pardon. तो उसके favorite things में है ना कि दूसरों के garden से mango तोड़ना और अपने कान पकड़ के माफी मांगना. So this will be क्या होगा, false or true? It's this statement will be false. So this statement is false. So we will write here F. Clear? Okay. Next is E. The poet liked to race with his friends. Poet को पसंद है अपने friends के साथ race करना है. Yes. So this will be T. We'll write here T. Got it? Okay. Next is F. The poet could whistle only the old tunes. जो पोएट है वो केवल विसल मीन्स हम बजाता है, केवल पुराने ट्यून्स ही बजाता है. सो देखते हैं एक बार हम लोग वापस. विसलिंग अवे द लेटेस्ट ट्यून, नॉट ओल्ड ट्यून. हियर विल बी, हियर इज लेटेस्ट ट्यून और यहाँ पर क्या लिखा, ओल्ड ट्यून. सो दिस विल बी फॉल्स. दिस इज अ फॉल्स स्टेटमेंट. सो विल राइट हियर एफ. गॉट इट. अगर किसी ने कुछ मिस्टेक की होगी तो यहाँ से देख कर करेक्ट कर लेगा. दिस वॉज योर होमवर्क. दिस वॉज योर होमवर्क. कुछ बच्चों ने भेजा है तो उनका तो करेक्शन या जो भी चेकिंग हो गई है. जिन्होंने नहीं भेजा है वो अपना यहाँ पर से देख कर करेक्ट कर लेंगे. ठीक है. द पोएट लाइक टू लिसन टू द बर्ड सिंगिंग. पोएट को क्या पसंद है, बर्ड की बर्ड्स के गाने पसंद है. जो बर्ड गाती है वो पसंद है. सो अकॉर्डिंग टू द पोएम वी कैन सी अ वॉचिंग द बर्ड्स फ्लैप देयर विंग्स. बर्ड के फ्लैप उसे पसंद है, उसके जो वो विंग्स को फ्लैप करती है तब पसंद है. सिंगिंग तो बताया नहीं है. सो दिस स्टेटमेंट इज फॉल्स. सो विल राइट हियर एफ. ओके. सो विल राइट हियर एफ. गॉट इट. ओके. नेक्स्ट इज लास्ट, द सन मेड एवरीथिंग लुक गोल्डन. सन की वजह से सब कुछ गोल्डन दिखाई देता है. यस. So everything looks golden. So this statement is true. So we'll write here
tea. Got it, student? So let's move next exercise, that is use these words. In words ko use kijiye. So first is here, make sentence with the words and expression given below. जो expression और words दिए हैं उनको अपने sentence बनाना है. So आप तो देख सकते हैं कि मैंने already आपस बनाया हुआ है, पर मैं आपको explain कर देती हूँ. I hope आपको ये दिख रहा होगा, बहुत clearly दिख रहा होगा. So I'm going to overwrite by pen, because pencil से लिखा हुआ है मैंने. So हो सकता है आपको problem हो लिख समझने में, देखने में, तो मैं इसे आपको explain करते हुए इसे pen से overwrite कर देती हूँ, ठीक है. टू कर्ल अप का हमने मीनिंग क्या लिखा था, मतलब अकॉर्डिंग टू पोएम में हमारा कर्ल अप मतलब क्या था. कर्ल अप मतलब एक्चुअली क्या है, अपने आप को सिकोड़ कर, ठिठुर कर, एकदम ऐसे ठंड लगती है तो ब्लैंकेट में एकदम ऐसे चारों तरफ से मोड़ कर ब्लैंकेट को अपने पीठ में भी लगा करके और ऐसे अपनी लेग्स को ऐसे मोड़ करके और आर्म्स को और लेग्स को एक साथ करके सोते हैं ना, उसे कहते हैं कर्ल अप. तो कर्ल अप मतलब होगा सिकुड़कर सोना, है ना, सिकुड़कर सोना. तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, हमको अपने अपने सेंटेंस में यूज करना, मतलब एक अपना नया सेंटेंस बनाना है जिसमें क्या यूज करना है, टू कर्ल अप. सो मैंने यहाँ पर बताया, तो बहुत सारे हम सिकुड़कर सोना आपको बहुत सारे वर्ड कहते हैं. तो मैंने यहाँ पर बनाया, आई जस्ट वॉन्टेड टू कर्ल अप एंड गो टू स्लीप. मैं सिकुड़ना चाहती थी और सोना चाहती, सिकुड़कर सोना चाहती थी. आई जस्ट वॉन्टेड मतलब मैं, जैसे मान लो कल मुझे रात को ठंड लग रही थी तो मैं क्या चाहती थी, मैं सिकुड़कर सोना चाहती थी. तो क्या लिखेंगे, आई जस्ट वॉन्टेड टू कर्ल अप एंड गो टू स्लीप और सोना चाहती थी. तो यहाँ पर कर्ल अप टू कर्ल अप यूज हो गया. सो राइट हियर आई एम जस्ट ओवर राइटिंग, ओके. आई जस्ट वॉन्टेड टू curl up and go to sleep. आप लोग को डबल राइटिंग मत दिखे इसलिए मैं जो इसका इरेज कर देती हूँ, पेंसिल वाला इरेज कर देती हूँ, जिससे आपको इजी हो जाए. गॉट इट स्टूडेंट्स, आई जस्ट वॉन्टेड टू curl up. तो अभी टू curl up को क्या करेंगे, अंडरलाइन करेंगे. बिकॉज ये हमारा वर्ड है ना, ये हमारा वर्ड है जिसको हमने यूज़ किया है अपने सेंटेंस में. तो मैं क्या है, रात को मान लो मैं मुझे ठंड लग रही थी तो मैं क्या बोल लिखूंगी, आई जस्ट वॉन्टेड टू कर्ल अप एंड गो टू स्लीप. क्लियर, ओके. लेट्स मूव नेक्स्ट वर्ड, टू स्केयर. टू स्केयर मतलब क्या होता है, किसी को डराना, है ना. तो मैंने यहाँ पर वर्ड एक सेंटेंस बनाया, वैसे बहुत सारे डराने से यूज़ कर सकते हो, टू स्केयर बहुत सारे वर्ड में यूज़ कर सकते हो, पर मैंने यहाँ यूज़ किया, देर इज़ नथिंग दैट इज़ गोइंग टू स्केयर यू. कि वहाँ पास कुछ भी नहीं, जस्ट लाइक मतलब कल रात अंधेरा था और अगर मेरी सिस्टर या ब्रदर कोई बोलते हैं कि मुझे वहाँ डर लग रहा, तो मैं उन्हें क्या बोलूँगी, देर इज़ नथिंग दैट इज़ गोइंग टू स्केयर यू. वहाँ पास कुछ नहीं जो तुम्हें डराएगा, है ना, यही बोलूँगी. सो आई रोट हियर, तो आई एम गोइंग टू ओवर राइट, देयर इज़ नथिंग दैट इज going to scare you. Got it? Going to scare you. To scare. ये हमारा word है. Got it? चलिए मैं इसे वापस एक बार अच्छे से एक बार इरेजर लगा कर देती हूँ, इरेज कर देती हूँ, जिससे आपको डबल राइटिंग मत दिखे. Is it done? आप लोग तो साथ साथ में भी लिखते सकते हैं ना. Okay, let's move next band. बैंड अभी यहाँ पास दो होता है, बैंड का मीनिंग दो होता है. एक बैंड का मतलब होता है मुड़ना, वो वर्ब होता है, और यहाँ पास नाउन की तरह यूज़ करना है. तो नाउन मतलब मोड़ होता है, बैंड मतलब मोड़ होता है, और बैंड मतलब मुड़ना भी होता है. तो हमें मुड़ना नहीं यूज़ करना है, बैंड एज नाउन यूज़ करना है, मतलब मोड़ किसकी किस में होता है, रोड में होती है ना, किसी भी रास्ते में मोड़ होता है ना. तो बहुत सारी चीज़ें, तो वैसे ही हमको नाउन एज अ नाउन मोड़ यूज़ करना है वर्ड में अपने सेंटेंस में. तो अब मान लो कोई रोड पे जा रहा है ना, अब मोड़ को अगर वो केयरफुली नहीं चलाएगा तो मोड़ पे क्या हो जाएगा, उसकी टक्कर हो जाएगी ना अगर वो केयरफुली नहीं चलाएगा. तो मैंने यहाँ बस लिखा, ही लॉस्ट कंट्रोल ऑन द बैंड एंड क्रैश्ड इनटू ट्री. क्रैश्ड मतलब
टकराना, क्रैश मतलब टूट जाना, भिड़ जाना, भिड़ंत हो जाना। तो वह अपना कंट्रोल खो दिया और मोड़ में कंट्रोल खो दिया। एक मोड़ में जाके उसने अपने कंट्रोल, अपना जो कंट्रोल मतलब ड्राइविंग करते हुए उसने अपना कंट्रोल खो दिया और इससे जाके क्रैश हो गया, एक पेड़ से जाके भिड़ंत हो गया उसकी या उसे टकरा गया। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, ही लॉस्ट कंट्रोल ऑन अ बैंड। एक मोड पे उसका कंट्रोल खत्म हो गया, कंट्रोल छूट गया एंड क्रैश्ड CRASHED क्रैश्ड इनटू ट्री। क्लियर। एक पेड़ से जाके उसकी भिड़ंत हो गई, है ना, वो अपना कंट्रोल खो दिया तो उसकी क्या हो गया, एक पेड़ से उसकी कहाँ पर कंट्रोल खो दिया, बैंड मतलब मोड़ में। तो यहाँ पर आप ऐसे अंडरलाइन करेंगे वो वर्ड को। क्लियर स्टूडेंट। नेक्स्ट इज टू स्लिप आउट। स्लिप आउट मतलब फिसल जाना, चुपचाप से निकल जाना, है ना, चुपचाप से निकल जाना या फिसल जाना। तो हम लोग इसको एज अ वर्ड यूज करेंगे, अच्छा मैंने कुछ ओके, मैं पिटी का मतलब आपको शायद मैंने बताया है लास्ट में, पहले की क्लासेस में। पिटी मतलब क्या होता है, सेल्फ पिटी, पिटी मतलब इट्स नॉट प्रीटी ना, पिटी मतलब प्यारा होता है, पिटी मतलब दया, मतलब किसी वो आना ना बेचारा, ऐसे इवन सिंपैथी वाली जो फीलिंग आती है ना उसे हम पिटी कहते हैं। क्या कहते हैं, पिटी। तो मैंने यहाँ पर टू स्लिप आउट के लिखा है, सीम्ड अ पिटी टू लेट इट ऑल स्लिप आउट ऑफ आर मेमोरीज। हमारे बहुत ही दया आती है, क्या आती है, दया आती है जब कुछ चीज़ें हमारे याददाश्त से निकल जाती हैं, बहुत ही दया आती है, मतलब बेचारापन आता है, अरे बेचारे का पूरी याददाश्त चली गई या फिर उसका दिमाग से पूरी बातें निकल गई। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, सीम्ड पिटी, सीम्ड अ पिटी, दया आती है टू लेट इट ऑल, सारी चीजें स्लिप आउट ऑफ आर मेमोरीज, ऑफ आर मेमोरीज। MEMORIES मेमोरीज, मेमोरीज मतलब हमारी याददाश्त से, बहुत ही दया आती जब याददाश्त से सारी चीजें निकल जाती। तो स्लिप आउट हमारा वर्ड है जिसको हमने यूज किया, गॉट इट। लास्ट वर्ड इज आस्किंग पर्डन, मतलब माफी मांगना, आस्किंग पर्डन मतलब माफी मांगना। तो इसका हम लोग कई तरह यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर अपने वर्ड में यूज किया कि रानी आज माय पर्डन फॉर टेकिंग सो मच ऑफ माय टाइम, रानी ने मुझसे माफी मांगी मेरा बहुत सारा टाइम लेने के लिए, मतलब रानी ने मुझसे माफी मांगी किस लिए, क्योंकि उसने मेरा बहुत सारा टाइम लिया। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, रानी आस्क्ड माय पर्डन, मुझसे माफी मांगी, रानी ने मुझसे क्या किया, माफी मांगी फॉर टेकिंग मतलब लेने के लिए सो मच ऑफ माय टाइम, मेरा बहुत सारा समय लेने के लिए रानी ने मुझसे माफी मांगी। सो हियर इज दैट वर्ड इज आस्किंग पर्डन, आस्क माय पर्डन, दो तार सेम थिंग, ठीक है। सो स्टूडेंट्स इज इट क्लियर, ऐसे ही हम वर्ड्स बनाते हैं। आप लोगों ने हिंदी में देखा होगा ना, अपने वाक्यों में प्रयोग करो आता है ना, अपने वाक्यों में प्रयोग करो आता है ना, ये वही है, मतलब कुछ वर्ड्स हैं जिसे अपने वाक्यों में वर्ड। तो हमें इसके लिए कुछ बेसिक चीज़ें होती हैं वो हमें जानना होता है। एक्चुअली हमें सबसे पहले जो वर्ड का ना अपने वाक्यों में प्रयोग करना, उसको उसकी मीनिंग पता होनी चाहिए। जस्ट लाइक मैंने आपकी सारी मीनिंग बताई ना, टू कर्ल अप मतलब अपने मतलब किसी चीज़ में अपने आप को लपेटना, है ना, या फिर सिकुड़ना।
टू स्केयर मतलब डराना, बैंड मतलब मोड़, नाउन में मोड़ होगा और वर्ब में मुड़ना होगा, है ना। अब टू स्लिप आउट मतलब चुपचाप फिसल जाना या निकल जाना, ठीक है। आस्किंग पार्डन मतलब माफ़ी मांगना। तो जब हमें ये पता है तो हम उसको अपने तरीके से यूज़ कर सकते हैं। लाइक अगर माफ़ी मांगना है तो हम इसकी जगह बहुत सारे वर्ड यूज़ कर सकते थे, मतलब उसने मुझे माफ़ी मांगा कि मेरा टाइम लिया, मैंने उससे माफ़ी मांगी कि मैंने उसकी उसके गार्डन से फ्रूट्स ले लिए, उसकी प्लेट से फ्रूट्स ले लिए, मैंने उसके लंच खा लिया बिना पूछे इसलिए माफ़ी मांगी, इस टाइप के वर्ड्स हम बना सकते हैं ना। तो इम्पॉर्टेंट क्या है, जो भी हम जो वर्ड यूज़ करते हैं उसकी हमें मीनिंग पता होनी चाहिए। जब हमें मीनिंग पता होती है तो हम उस वर्ड सेंटेंस और मतलब ऑटोमेटिक हमारे सेंटेंस हम चाहें तो फॉर्मेट कर सकते हैं। सो इज इट क्लियर स्टूडेंट्स, नाउ लेट्स मूव नेक्स्ट। नेक्स्ट इज लिसनिंग। लिसनिंग मीन्स यहाँ पर कुछ लिसनिंग वर्क दिया हुआ है। तो एक्चुअली क्या होता है, अब यहाँ पास वर्ड्स दिए हैं, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि लिसनिंग वर्ग में ऐसे क्यों दिया है, तो मैं आपको प्रोनंसिएट करके दिखाती हूँ, आपको डिफरेंस देखना है, ठीक है। तो गार्डन पर्डन, गार्डन गार्डन पर्डन हार्डन बर्डन वर्डन, तो आपने इसमें क्या सिमिलैरिटी दिखा, गार्डन पर्डन हार्डन बर्डन वर्डन। आप लोग देख रहे हैं आर जो है वो साइलेंट हो गया है, गा डन प डन हा डन ब डन व डन, इसमें सब में आर साइलेंट है ना। तो आर साइलेंट होता है, कभी कभी कुछ वर्ड्स होते हैं जिसको हम सब प्रोनाउंसिएट लिखा कुछ और रहता है, प्रोनाउंसिएट अलग करते हैं, जैसे गार्डन नहीं, गार्डन नहीं बोलते इसको, गार्डन नहीं बोलते, गार्डन बोलते हैं, गा डन बोलते हैं, पर्डन नहीं कहते प डन कहते प डन, है ना। इसी तरह हार्डन ने कहकर हार्डन कहते हैं, मतलब आर जो है वो साइलेंट हो जाएगा। तो इसको आपको 10 times इसे रिपीट करना है। ओके ओके लेट्स मूव, हियर इज गिवन ग्रामर वर्क। सो जैस एज यू नो ग्रामर वर्क तो बाद में हम लेंगे ना लास्ट में, है ना, तो हम इसे छोड़ते जा रहे हैं। और ये आई होप दिस विल बी टेकन बाय एडविन सर, सर ने बोला है कि वो ग्रामर पोर्शन वो पढ़ाएंगे, सो वी आर लिविंग इट, है ना, हम लोग छोड़ते जा रहे हैं। तो लेट्स मूव नेक्स्ट एक्सरसाइज। नेक्स्ट एक्सरसाइज इज टॉक टाइम। सो आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट इन अ शॉर्ट फॉर्म, क्योंकि हमारा ऑलमोस्ट आज का जितना पीरियड होना चाहिए वो हो चुका है, तो हम थोड़ा सा इसमें लेते हैं, मैं आपको आइडियाज देती हूँ, दिस विल बी योर होमवर्क। और तो चलिए मैं इसको आपको बताती हूँ, जैसे कि हम लोग बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे आसपास होती है, हमें पसंद होती है, हमारी बहुत सारी चीज़ें फेवरेट होती हैं ना, तो उनके अलावा कभी कभी हमारा कुछ इंटरेस्ट कुछ चीज़ों में, नई नई चीज़ों में डेवलप होने लगता है। लाइक जब हम बच्चे थे तो हमें पढ़ने में मज़ा नहीं आता था, कुछ दिन बाद पढ़ने में मज़ा आने लगा, कुछ चीज़ें जो बचपन में खेलने में मज़ा नहीं थी खेलने में मज़ा, कभी कभी नई नई चीज़ें खेलना, किसी को सिक्के जमा करना, किसी को नए नए स्टोन जमा करना, किसी को घूमना, अलग अलग चीज़ें है ना, किसी को झूले झूलने में इंटरेस्ट, तो एंट्रेस आने लगता है ना। तो अभी यहाँ पर टीचर, हम तो ग्रुप में इसको डिस्कस नहीं कर सकते, तो इसलिए सिंगल सिंगल करेंगे। तो यहाँ पर कुछ आइडियाज दिए हुए हैं, जो आपके ब्रैकेट है ना, ये जो एक कॉलम बना हुआ है ना बॉक्स, इस बॉक्स में कुछ आइडियाज दिए हुए कि इस टाइप के आपके इंटरेस्ट हो सकते हैं, तो वही इंटरेस्ट के बारे में आपको सोचना है, ठीक है, कि आपका नया इंटरेस्ट क्या है अभी, है ना। जस्ट लाइक हो सकता है कि इट कुड बी रॉक क्लाइंबिंग, मतलब पत्थरों में चढ़ने का शौक होने लगे, काइट फ्लाइंग है ना, मतलब पतंग उड़ाने का शौक, फोटोग्राफी का शौक, गार्डनिंग का, लर्निंग अ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, मतलब कोई भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीखने का, या फिर कोई भी नया चीज़ जो आप सीखना चाहते हैं, वो कोई भी इंटरेस्ट, तो कोई नया इंटरेस्ट के बारे में आपको सोचना है, उसके बाद उसके बारे में डिस्कस करना है। और ये और सिर्फ ये डिस्कस नहीं करना कि आपको क्या इंटरेस्ट है, अगर आप वो सीखना चाहते हैं या कर रहे हैं या करना चाहते हैं, अभी अभी अपने स्टार्ट किया है, तो उसको सीखने के लिए आप कैसे मैनेज करें, मतलब क्या एक्सपर्ट की कोई एक्सपर्ट है, जैसे आपको म्यूजिक सीखना है, किसी ने इंटरेस्ट आया है, तो आप म्यूजिक सीखने के लिए क्या कर रहे हैं, जैसे आपको रॉक क्लाइंबिंग करना है तो उसमें एक्सपर्ट चाहिए ना रॉक क्लाइंबिंग सीखने के लिए, तो आप उसके लिए भी आप लिखेंगे, तो वो आपको 4 to 5 lines का क्या करना है, डिस्क्राइब करना है कि आपको आपका नया इंटरेस्ट क्या है और उसके लिए आप क्या कर रहे हैं और क्या क्या चीज़ों की आपकी रिक्वायरमेंट है, क्या अगर आपने अभी नहीं किया है ना, तो अगर आप सोच कर देखिए कि आपका नया इंटरेस्ट क्या है, आप उसके करने के लिए क्या क्या करेंगे। ओके तो दिस विल बी योर होमवर्क, ये क्या होगा आपका होमवर्क होगा, आज 31 अक्टूबर का ये आपका होमवर्क होगा। क्लियर स्टूडेंट,
तो ये आपका जो टॉक टाइम है, आपको एज अ 4 to 5 सेंटेंस में अपनी जो थिंकिंग है, आपकी जो इंटरेस्ट है, उसके बारे में डिस्कस करना है, लिखना है, और लिखने के बाद आपको व्हाट्सएप पे सेंड करना है. सो स्टूडेंट, दिस इज सफिशियंट फॉर टुडे. विल मीट इन आर नेक्स्ट क्लास. विल कंप्लीट आर नेक्स्ट एक्सरसाइज इन नेक्स्ट क्लास. सो टिल देन, स्टे सेफ, स्टे ब्लेस्ड एंड बी केयरफुल. हैव अ नाइस डे स्टूडेंट.